जब ये लड़की छींकती है तो इसके रीढ़ की हड्डी की एक डिस्क फट जाती है और जब वह टूट जाती है तो उसकी दो कोशिकाओं के बीच एक नस फंस जाती है। अचानक वह हिल नहीं पाती है और भले ही इसके तीन अलग अलग ऑपरेशन हुए हो फिर भी इसे बहुत तेज दर्द होता है। अगले 2 सालों तक इसे बिस्तर पर पड़ी रहना पड़ता है। इसे इतनी तेज दर्द निवारक दवाओं की जरूरत है जिससे इसको भ्रम हो जाता है, लेकिन आखिरकार डॉक्टर ने इसके रीढ़ की हड्डी को चारों ओर एक प्लास्टिक का पिंजरा लगाया जिससे इसकी दर्द कम हो गया और एक ही हफ्ते के अंदर वह फिर से चलने लगी और अपने छींक पर कंट्रोल कर पाई।